स्वागत है आप सभी का एक बार फिर आज के मौसम समाचार में। चलिए जान लेते हैं उत्तर प्रदेश के मौसम का हाल। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं, मौसम की जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें। साथ ही किस जिले की जानकारी जानना चाहते हैं नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। यूपी के इन जिलों में बारिश का अलर्ट जानिए आपके इलाके में मौसम का हाल। उत्तर प्रदेश के कई जिलों में बीते कुछ दिनों से लगातार बारिश हो रही है। इस सप्ताह भी राज्य के अलग अलग हिस्सों में बारिश हुई। आज भी राज्य के कई जिलों में बारिश होने की संभावना है। मानसूनी हवाएं मध्यम यूपी से खिसककर मध्य प्रदेश की ओर जा रही हैं। ऐसे में अगले 2 दिन छिटपुट बारिश ही होगी। मौसम विभाग के अनुसार इसके बाद फिर भारी बारिश की संभावना है। विभाग के अनुसार बरेली, पीलीभीत, शाहजहांपुर, लखीमपुर खीरी, बहराइच, हरदोई, सीतापुर, बाराबंकी, गोंडा बस्ती और आसपास के इलाकों में भारी बारिश होने की संभावना है। इन जिलों में विभाग ने ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। इसके अलावा बिजनौर, मुरादाबाद, रामपुर, अमरोहा, बदायूं, कासगंज, फारुखाबाद, कन्नौज, कानपुर देहात, कानपुर नगर, फतेहपुर, प्रतापगढ़, सुल्तानपुर, रायबरेली, अमेठी, फौजाबाद, अम्बेडकर नगर, जौनपुर, संत कबीर नगर, मिर्जापुर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, महाराजगंज और आसपास के इलाकों में भी बारिश का अलर्ट जारी किया है। इन इलाकों में येलो अलर्ट जारी है। IMD के अनुसार उत्तर प्रदेश के दक्षिण पश्चिम मानसून सामान्य है। हालांकि कल पूर्वांचल के कुछ जिलों और पश्चिमी यूपी के भी कुछ जिलों में भारी बारिश के साथ वज्रपात हुआ है। राज्य में कई जगह पर भारी बारिश हो रही है। खास तौर पर पश्चिमी यूपी के जिलों में बहुत भारी बारिश हुई। राज्य में सबसे ज्यादा बारिश शाहजहांपुर में रिकॉर्ड की गई है। इसके अलावा लखीमपुर खीरी, बाराबंकी, अमेठी, गाजीपुर और बलिया में भारी बारिश हुई। मौसम विभाग की माने तो राज्य में अगले 2 दिन तक भारी बारिश जारी रहेगी। वहीं राजधानी लखनऊ की बात करें तो यहाँ आज भी बारिश की संभावना है कि दिन के वक्त आसमान में बादल छाए रह सकते हैं। इसके अलावा न्यूनतम तापमान 36 और अधिकतम तापमान 33 डिग्री तक जा सकता है। वहीं बीते 24 घंटे में 18.4 मिलीमीटर वर्षा दर्ज की गई। बुधवार को सुबह से शाम तक 13.5 मिलीमीटर बारिश हुई। अमौसी स्थिति मौसम केंद्र के अनुसार लखनऊ प्रयागराज के पास से मानसूनी रेखा ने रुख बदला है। अभी छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश होते हुए राजस्थान के बीकानेर, चोरू के ऊपर से गुजर रही है। मौसम केंद्र के वरिष्ठ वैज्ञानिक अतुल कुमार सिंह के अनुसार दूसरी ओर एक और दबाव का क्षेत्र बन रहा है। मध्य यूपी के ऊपर तैर रही इस चक्रवर्ती परिसंरक्षण का असर आने वाले 48 घंटों के दौरान देखने को मिलेगा। इसके पहले पूर्वी उत्तर प्रदेश और मध्य यानी लखनऊ के आसपास बारिश का सिलसिला कम हो जाएगा। दूसरा सिस्टम सक्रिय होगा तो फिर बारिश होगी। वहीं राजधानी का अधिकतम तापमान 31.9 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया है। न्यूनतम तापमान 26.8 डिग्री सेल्सियस रहा। राजधानी का अधिकतम तापमान में कल की अपेक्षा 1 डिग्री की बढ़त दर्ज हुई। अधिकतम तापमान 32.9 डिग्री और न्यूनतम तापमान 26.8 डिग्री सेल्सियस पर दर्ज किया गया। बारिश के बाद दिन भर बादलों की आवाजाही से प्रदेश भर के अधिकतर जिलों में अधिकतम तापमान 35 डिग्री से कम पर दर्ज किया गया। वहीं न्यूनतम तापमान में भी बढ़त दर्ज की गई है। सबसे कम तापमान बाराबंकी में 24.0 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया।